ताज्या घडामोडी उल्हासनगर महानगरपालिका हद्दीत कोणताही परवाना नसताना एक बोगस डॉक्टर काम करत या प्रकरणी उल्हासनगर महापालिकेच्या आरोग्य विभागाला माहिती मिळताच आरोग्य विभागाने अधिकारी सह या डॉक्टराच्या क्लिनिक वर धाड टाकली यावेळी हा डॉक्टर त्या ठिकाणी अवैधपणे व्यवसाय करत असल्याचं आरोग्य विभागाच्या निदर्शनास आलाय त्यामुळे आरोग्य विभागाने कोणताही परवाना नसताना बेकायदेशीरपणे रुग्णांवर उपचार करणाऱ्या या बंदक ले। बार या क्लिनिक त्याचबरोबर प्रकरणी पोलिसांना गुन्हा दाखल करण्यासंदर्भात अर्ज देखील दिलाय उल्हासनगरच्या कॅम्प नंबर पाच सेक्शन चाळीस भागात भरत कुमार जयस्वाल हा डॉक्टर वैद्यकीय व्यवसाय करत होता या डॉक्टरच्या क्लिनिकवर आरोग्य विभागाच्या मोहिनी धर्मा या वैद्यकीय अधिकाऱ्यांनी आणि त्यांच्या पथकाने अचानक धाड टाकली यावेळी हा डॉक्टर बी एच या कर्नाटकचा चा पदवीधर असून महाराष्ट्र राज्याच्या काउन्सिलचं रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट असणं आवश्यक आहे मात्र तशा कोणत्या प्रकारचे सर्टिफिकेट भरत कुमार जयस्वाल या बोगस डॉक्टर कडे आढळून आल्या नाही ना शिवाय या रुग्णालयामध्ये सात ते आठ बेड होते ज्याची कोणतीही परवानगी या डॉक्टरला इथे नाही या डॉक्टर कडे व्यवसाय करण्यासाठी आवश्यक कोणतीही शैक्षणिक पात्रता नाहीये शिवाय डॉक्टर व्यवसायाचे नोंदणी प्रमाणपत्र देखील नाही अशा प्रकारे बेकायदेशीरपणे स्वतःचं क्लिनिक चालून नागरिकांची फसवणूक केल्याबद्दल उल्हासनगर महापालिका आरोग्य विभाग ने हिल लाइन पुलिस डॉक्टर विरोधात तकरार दिली है नमस्कार मैं डॉक्टर मोहिनी धर्मा एमओ यू एन सी डॉक्टर भरत कुमार एंड बाकी पच्चीस डॉक्टर का मेरे पास कंप्लेन आया था लेटर कलेक्टर ऑफिस से बोगस डॉक्टर का जिसमें ये डॉक्टर भरत कुमार का नाम था तो जैसे ही मेरे पास इसका लिस्ट आया तो मैंने पहले डॉक्टर भरत कुमार का जो है ना वेरीफाई किया काउंसिल को लेटर लिखा हेम्योपैथी काउंसिल को लेटर लिखा कि आपके पास रजिस्ट्रेशन इसका कुछ है क्या तो वहाँ से मुझे लेटर आया कि इसका कोई रजिस्ट्रेशन यहाँ पे नहीं है तो फिर हम 26 तारीख को कमिश्नर सर माननीय कमिश्नर सर अज़ीज़ शेख सर के मार्गदर्शन में में एम ओ एस मोइनी धर्मा एंड डी एम सी सर सुभाष जाधव सर एंड डॉक्टर पल्लवी पगारे हम लोग वहाँ पे गए डॉक्टर की क्लिनिक पे वहाँ पे मुआयना किया कि वो डॉक्टर का जो डिग्री है हमने चेक किया तो उसका जो डिग्री है डी एम एस का है जो कर्नाटका का है और यहाँ का महाराष्ट्र का जो रजिस्ट्रेशन लगता है वो नहीं है और ओनली वो प्लेन जो है बी एच एम एस है उसके पास और कोई डिग्री नहीं है जैसे ही हमने वहाँ पे देखा विजिट किया ना किया तो हमको जो भी मेडिसिन मिली वो एलियोपैथी की थी वो क्रासपैथी कर रहा था वहाँ पे इंजेक्शन था मेडिसिन था उधर एक भी मेडिसिन हेम्योपैथी का नहीं था वो खुद बैठा हुआ था हमने देखा हमारे सामने वो पैसे भी ले रहे थे पेशेंट भी चेक कर रहे थे फिर हमने उसके ऊपर एक सीढ़ी था फर्स्ट फ्लोर था तो वहाँ पे गए तो वहाँ पे उसने आठ बेड लगा के रखे हैं जो कि कायदे का बन गए तो वहाँ पे दो पेशेंट को वहाँ पे ग्लूकोज लगा हुआ था एक को मैंने पूछा तो उसको लूज़ मोशन था और एक को फीवर था तो मतलब ये डे केयर भी कर रहा है ऐसा तो फिर हमने उसको पूरा डिग्री पूछा कि आपके पास बी एस एम एस का है तो आप ये कैसे कर रहे हैं ना वो पिछले पाँच साल से ऐसा वो वहाँ पे क्लिनिक चला रहा है उसके ऊपर पहले कोई कार्रवाई नहीं हुई है कोई जो है एफआईआर दर्ज नहीं हुई है और बिंदास मुझे भी बोल रहा था कि मैं लीगली कर रहा हूँ ऐसा वो बता रहा था फिर मैंने पूरा उधर से जो है मुआयना करके पूरा वीडियो वगैरह शूट करके फ़ोटो निकाल के फिर मैं आ गई पुलिस के पास और एफआईआर दर्ज करने के लिए लेकिन दो तीन दिन के बाद मुझे जो है एफआईआर करने को मिला फिर मैंने उसके ऊपर गुना दाखिल किया है मैडम क्या कलम लगाया उस थर्टी थ्री थर्टी थ्री का कलम लगाया है तो उस को सील किया गया है या फिर वो नहीं उसके बाद पुलिस ने अपनी कार्रवाई की पंचनामा किया मैंने दो पंच दिए पंचनामा किया उसके बाद डॉक्टर को बोला है उसको कोर्ट में पेश किया जाएगा तो उसको बोला है कि क्लिनिक चालू नहीं करने का कर। स्वानंद मीडिया उल्लासनगर ताजा न्यूज ला सब्सक्राइब करा बेल आईकॉन वर क्लिक करा